हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर चैनल। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे 4 बेस्ट वैक्यूम क्लीनर इन इंडिया अंडर ओनली 4000 रुपीज। फ्रेंड्स, एक वैक्यूम क्लीनर खरीदने से पहले आप बहुत सारे चीज देखते होंगे, लेकिन ज्यादा टेक्निकल चीजें देखने से पहले मैं आपको सिर्फ 5 चेकलिस्ट दूंगा। अगर ये 5 क्वालिटी किसी भी वैक्यूम क्लीनर में है तो आप उसको आग बंद करके खरीद सकते हो। नंबर 1, उसके सक्शन पावर अच्छे हो। नंबर 2, आपके वैक्यूम क्लीनर का जो एक्सेसरीज है या फिर जो एक्सटेंशन है वो कोने से कोने तक पहुंच पाए, ताकि आपके घर के जो कोने का डस्ट पार्टिकल है वो अच्छी तरह क्लीन हो सके। नंबर 3, वो पोर्टेबल हो, हल्के हो और डेली यूज के लिए हैंडी हो। नंबर 4, वो छोटे से छोटे डस्ट पार्टिकल को भी सक्शन करके रिमूव कर सके। और नंबर 5, वो हार्डी हो और एटलीस्ट 5 साल तक ड्यूरेबल हो। फ्रेंड्स, हम आपको जो 4 प्रोडक्ट बताने वाले हैं उसपे ये 5 क्वालिटी मौजूद है और इस प्राइस में इससे अच्छा प्रोडक्ट आपको कहीं नहीं मिलेगी। फ्रेंड्स, ये सभी प्रोडक्ट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप उनको आसानी से परचेस कर सकते हो। और फ्रेंड्स, वीडियो को स्किप मत कीजिए, पूरा वीडियो देखिए, क्योंकि वीडियो के आगे मैं आपको बताऊंगा कि इसमें से मेरा फेवरेट कौन सी है। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। नंबर 4 पे जो हमारा प्रोडक्ट है वो है फ्रेंड्स केंट का हैंडी वैक्यूम क्लीनर। फ्रेंड्स, इसमें है एडवांस साइक्लोनिक टेक्नोलॉजी जो छोटी सी छोटे डस्ट पार्टिकल को भी अच्छे से क्लीन कर सके। और फ्रेंड्स, ये प्रोडक्ट साइज में भी छोटी है और हैंडी है। इसको आप आसानी से घर की किसी भी कोने में ले जा सकते हो। और फ्रेंड्स, इसकी प्राइस है ओनली 3050 रुपीज। फ्रेंड्स, नंबर 3 पे जो हमारा प्रोडक्ट है वो है यूरेका फोर्ब्स के ट्रेंडी जिप वैक्यूम क्लीनर। ये भी एक कम्पैक्ट वैक्यूम क्लीनर है फ्रेंड्स, और इसकी खासियत है इसकी वेरिएबल एयर फ्लो। दोस्तों, ये भी एक लाइट वेट वैक्यूम क्लीनर है और इसका क्लीनिंग एक्सेसरीज भी सेट करना बहुत ही आसान है। ये प्रोडक्ट 1 ईयर की वारंटी के साथ आता है फ्रेंड्स, और इसका प्राइस है 3199 रुपीज। फ्रेंड्स, नंबर 2 पे जो हमारा प्रोडक्ट है वो भी यूरेका फोर्ब्स की तरफ से है फ्रेंड्स, और ये प्रोडक्ट है यूरेका फोर्ब्स का क्विक क्लीन वैक्यूम क्लीनर। दोस्तों, ये प्रोडक्ट में भी पहली वाली प्रोडक्ट का सारा फीचर्स अवेलेबल है, लेकिन इसमें कुछ एडिशनल और अमेजिंग फीचर्स भी दी हुई है। फ्रेंड्स, ये प्रोडक्ट डस्ट बैग के साथ आते हैं, और इसके सबसे कूल फीचर से इसका डस्ट बैग इंडिकेटर, मतलब जब भी आपके डस्ट बैग फुल हो जाएंगे ये आपको इंडिकेशन देंगे, ताकि आप अपने डस्ट बैग को एम्प्टी करके फिर से क्लीन कर सको। और इसमें फुट ऑपरेशन बटन भी दी हुई है फ्रेंड्स, ताकि आप बिना नीचे झुके मशीन को ऑफ और ऑन कर सको। और फ्रेंड्स, इस प्रोडक्ट की प्राइस है ओनली 3485 रुपीज। और अब आता है दोस्तों हमारे लिस्ट के नंबर 1 प्रोडक्ट, वो है Amazon Basics का सिलेंडर बैगलेस वैक्यूम क्लीनर। दोस्तों, ये मेरा पर्सनल फेवरेट है और मैंने ये प्रोडक्ट को पर्सनली यूज कर चुका हूँ, और इसकी परफॉर्मेंस भी कमाल की है फ्रेंड्स। दोस्तों, ये प्रोडक्ट बहुत ही हैंडी है और इसको किसी भी जगह ले जाना बहुत ही आसान है। और इसके सबसे खास बात यही है कि ये बहुत ही कम इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करते हैं। अगर आप पूरी दिन भी सफाई करो तो भी आपको बिजली का बिल को लेकर कोई भी टेंशन नहीं होगा। दोस्तों, ये साइक्लोनिक टेक्नोलॉजी के बेस पे तैयार होती है, और इसकी पावरफुल सक्शन से आप छोटी सी छोटी डस्ट पार्टिकल्स को भी आसानी से क्लीन कर सकते हो। दोस्तों, इससे आप फ्लोर, कारपेट, बेडशीट, पेट हेयर ये सब बहुत ही स्मूथली क्लीन कर सकते हो। और इसकी एक्सेसरीज की डिजाइन इतनी अच्छी है कि आप कोने से कोने के भी डस्ट पार्टिकल को आसानी से क्लीन कर सकते हो। दोस्तों, इसमें 2 साल की वारंटी दी हुई है और इसका प्राइस है ओनली 4099 रुपीज। अगर आप डेली यूज के लिए एक सॉलिड वैक्यूम क्लीनर ढूंढ रही हो तो इस प्राइस रेंज के अंदर आपको इससे बढ़िया प्रोडक्ट कहीं नहीं मिलेगी फ्रेंड्स। दोस्तों, इसकी बेस्ट बाय लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप इसको आसानी से परचेस कर सकते हो। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, ताकि आपको आपके घर के लिए मार्केट में सबसे अच्छे प्रोडक्ट्स के बारे में जानकारी मिले। आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग।